अगर आप खुदा न खास्ता किसी भी जिस्मानी मर्ज़ में मुब्तला हैं, चाहे बुखार हो या किसी किस्म की खांसी है, चाहे खुश्क खांसी है या बलगमी खांसी है, या आपको मैदे के हवाले से कोई अमराज हैं, तो ये वीडियो आपके लिए। इस वीडियो को आपने एंड तक मुकम्मल देखना है। इंशाअल्लाह लज़ीज़ कुरानी अमल से ऐसा इलाज आपको बतलाएंगे कि इंशाअल्लाह लज़ीज़ इन तमाम बीमारियों से फौरी तौर के ऊपर निजात मिल जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल। मैं हूँ मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। इस वक्त जो एक आलमी वबा है जिसकी वजह से बहुत सारे मसाइल और परेशानियाँ जन्म ले रही हैं और बहुत सारे लोग टेंस में भी हैं, टेंशन में हैं, डिप्रेशन के अंदर हैं, परेशानियों के अंदर। उस हवाले से भी हमने वीडियोस अपलोड की हुई है, उनको आप जाके हमारी चैनल के देख सकते हैं। इंशाअल्लाह लज़ीज़ आपको उससे बहुत फ़ायदा होगा। आज की जो हमारी वीडियो बनाने का मकसद ये है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो घरों के अंदर बीमार होते हैं, लेकिन हालात ऐसे हैं कि वो अस्पताल नहीं जा सकते। लेकिन देखिए, हम कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने साफ अल्फाज के अंदर ये फरमाया है कि कुरान मजीद के अंदर शिफा ही शिफा है। ठीक है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि जब जो कलाम है जिसका कुरान पाक है वो खुद कह रहा है कुरान मजीद के अंदर शिफा है। इसी तरह कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया इज़ा मरीज़तु फहुव यशफीन, के इंसान को कि जब मैं बीमार होता है तो वो अल्लाह ही मुझे शिफा देता है। तो इससे बड़ी हमारे पास और कोई दलील नहीं है कि कुरान सारे का सारा ही शिफा है, अगर इंसान का ईमान हो, एतक़ाद हो। और जैसा कि हदीस शरीफ में सूरत फातिहा का नाम ही सूरत शिफा है, और इसका एक वाक़या जो मैं काफ़ी दफ़ा नकल कर चुका हूँ, इस दफ़ा यहाँ बयान करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए हमें चाहिए, देखिए मैं कोई जो दवाई है या डॉक्टर के पास जाना असबाब है तो उसके मैं मुनाफी नहीं हूँ, वो भी करना चाहिए, दवाई ये भी सुन्नत है। लेकिन मसला ये है कि अगर हमें खुदा न खासा कोई बीमारी हो जाती है, कोई मर्ज़ लाहिक हो जाता है किसी भी हवाले से, तो सबसे पहले हमारे पास कुरान होना चाहिए। हम कुरान से शिफा हासिल करें, कुरान से शिफा लें। सूरत फातिहा सबसे बेहतरीन है। कोई भी बीमारी आप 7 दफ़ा दम करके भी इंशाअल्लाह लज़ीज़ अल्लाह पाक शिफा देगा। इसी तरह मुख्तलिफ़ कुरान मजीद के अंदर जो बुजुर्गान दीन से मनकूल होती हैं कि ये आयात, ये सूरत फ़लाँ फ़लाँ मर्ज़ के अंदर फ़ायदा देती है। वो भी इसलिए कि तजर्बात के अंदर ये बात आती है कि उन्होंने ऐसे लोगों को दिए होते हैं जिससे लोगों को फ़ायदा हुआ होता है। तो इसलिए आपके लिए भी हम हर वीडियो के अंदर वो तजर्बात आपके सामने जो है वो शेयर करते हैं। बाकी शिफा देने वाली और काम अमल करने वाली और वज़ाइफ के फ़ायद देने वाली ज़ात ऊपर बैठी है, वो फ़ायदा देती है, हमारा इसमें कोई अमल दखल नहीं होता। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम जब भी बीमार हों, कोई भी बीमारी हो, ये तो आज मैंने आपके सामने चंद रखी हैं, उसके वज़ाइफ आपके सामने देंगे इंशाअल्लाह। वक्तन फ़वक्तन जितनी भी बीमारियाँ हैं कुरान मजीद के अंदर, जितनी भी उस बीमारी के हवाले से बुजुर्गान दीन से और जो उसमें मुझे नज़र आएगा कि ये तजर्बात में लोगों में इसमें फ़ायदा हुए, इंशाअल्लाह लज़ीज़ मैं अब वक्तन फ़वक्तन उसको ज़रूर शेयर करूँगा। तो इसलिए अगर आप घर के अंदर आपको बुखार हो गया है, या आजकल जैसे अमूमन है टाइफाइड की भी एक कुछ लोगों को काफ़ी सारा और बुखार होता है, जिस्म के अंदर दर्द होता है, उस हवाले से वजीफ़ा है इंशाअल्लाह लज़ीज़ घर के अंदर रहते हुए आपको अल्लाह के हुक्म से शिफा हो जाएगी। इसी तरह खांसी है, चाहे खुश्क खांसी या बलगमी खांसी है, उसका आपके सामने वजीफ़ा शेयर करेंगे। इसी तरह साथ साथ मैदे के अमराज में, जैसे बहुत सारे लोगों को मैदे के अंदर तेज़ाबियत हो जाती है, और या मैदे के अंदर ज़ख़म हो जाते हैं, या मैदे के और बहुत सारे मसाइल हैं। तो कोई भी मसला होगा इंशाअल्लाह लज़ीज़ आप इस वजीफ़े को करेंगे और इन चीज़ों को करेंगे, अल्लाह ताला आपको ज़रूर भी ज़रूर अल्लाह ताला शिफा अता फरमाएगा। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम, अगर मिसाल के तौर पे खुदा ना किसी को बुखार हो गया है, अब ये नहीं है कि फ़ौरन डॉक्टर के पास चले जाए, पहले जो कुरान कहता है कि ये चीज़ें हैं शिफा है, उससे हम शिफा लें। उसके बाद हम वो भी इसबाब अख्तियार करें। क्यों? दुनिया दारुल असबाब है, इसके अंदर हमने सबब इख्तियार करना ही है। जैसे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में 12वें पारे के शुरू के अंदर फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलाल्लाहि रिज़्क़ुहा, कि दुनिया के अंदर जितने चौपाए हैं सब के सब का रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे, लेकिन हम सबब इख्तियार करते हैं। हर शख्स सुबह से लेकर शाम तक काम करता है और इसी चीज़ के ऊपर होता है कि मैं कुछ कमा लूँ, कुछ रोज़ी हासिल कर लूँ अपने लिए, बच्चों के लिए, घर वालों के लिए। तो हर इंसान करता है, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया मेरे ज़िम्मे है, लेकिन दुनिया के अंदर सबब इख्तियार करने पड़ते हैं। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम जब भी बीमार हो, कोई भी बीमारी हो, इंशाअल्लाह लज़ीज़ वक्तन फ़वक्तन आपके सामने
जो जिस्मानी बीमारी है उनके इलाज लाते रहेंगे, इंशाअल्लाह लजीज आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो अब टाइम मज़ीद ज़ाया नहीं करते, आपके सामने वजीफ़ा शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रूहानी बुक सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन के बटन को दबा लें ताकि हमारी आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। सबसे पहले जो वजीफ़ा है वो बुखार के लिए, अगर किसी शख्स को अचानक तेज़ बुखार हो जाता है या काफ़ी दिनों से बुखार के अंदर है, बुखार में अफाका नहीं आ रहा, तो उसको चाहिए कुरान मजीद की ये आयत, जिस वक्त नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग के अंदर डाला था, तो उस वक्त अल्लाह ताला ने उस आग को हुक्म दिया था, या ना रुकूनी बरदों व सलामन अला इब्राहीम, कि आग ठंडी हो जाए। और साथ ही फरमाया कि इतनी ठंडी ना हो कि वो भी ज़्यादा से ज़्यादा ठंड वो भी नुकसान देती है, कैसी ठंडी हो, असलामन सलामती वाली हो, ठीक है, अमन वाली हो। तो इसलिए अगर कोई शख्स बुखार के अंदर है, हरारत है, क्योंकि बुखार भी एक किस्म की हरारत है, बुखार है, तेज़ बुखार है या कुछ दिनों से अंदर बुखार हो रहा है, तो उसको हर सुबह और शाम को, ठीक है, एक बोतल ले लें पानी की, उसके ऊपर आपने अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, वो तो हर हाल में हर वजीफ़े के अंदर अगर बताया ना भी जाए फिर भी दुरूद शरीफ ज़रूरी होता है। ठीक, दुरूद शरीफ के बाद 111 मरतबा ये आयत पढ़नी है। आपकी स्क्रीन पे भी आपके लिए याद करना आसान हो, या ना रुकूनी बरदों व सलामन अला इब्राहीम, ये 111 मरतबा उसके ऊपर पानी पे दम करना है। अब फजर के टाइम किया तो शाम मगरिब तक जो बीमार है, बुखार है, उसको वक्तन फ़वक्तन पिलाते रहें। अगर पानी कम रह जाता है उसमें आप मज़ीद ऐड कर लें, ठीक है, ख़त्म ना हो। उसके बाद मगरिब का टाइम जब शुरू हो जाए तो मगरिब के बाद फिर यही 111 मरतबा या ना रुकूनी बरदों व सलामन अला इब्राहीम दम करना है पानी के ऊपर। अब वो पानी उसने सुबह तक पीना है और सुबह फिर, ये कम अज़ कम 3 दिन लगातार करें। इंशाल्लाह उम्मीद है कि पहले ही दिन से ही उसको बुखार के अंदर कमी आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। क्यों? कुरान पाक शिफा है, अब कुरान की आयत से हम शिफा लेंगे तो ज़रूर शिफा हासिल होगी। दूसरा मसला, अगर किसी को खांसी है, चाहे वो खुश्क खांसी है या बलगमी खांसी है, दोनों खांसी के लिए वो खांसी बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करती है या कम है, वक्तन फ़वक्तन आती है, दोनों सूरतों के अंदर आपने कुरान पाक की सूरत है सूरत लुक़मान, ठीक है, इस सूरत लुक़मान पानी के ऊपर दम करके 3 मरतबा, ठीक है, सुबह के टाइम फजर के टाइम दम कर लें बोतल के अंदर, और वो पानी सारा दिन उस मरीज़ को पिलाएं। इंशाल्लाह अज़ीज़ पहले टाइम ही खांसी का आराम आ जाएगा, लेकिन 3 दिन इसलिए कह रहा हूँ कि जो सबब है जिस वजह से खांसी हो रही है, इंशाल्लाह अज़ीज़ वो सबब भी ख़त्म हो जाएगा। तो सूरत लुक़मान और उसी तरह शुरू के अंदर दुरूद शरीफ ताक़ात में 3, 5, 7, 11 जितनी दफ़ा आप पढ़ सकते हैं पढ़ें, और इंशाल्लाह मरीज़ को पिलाएं। अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह अज़ीज़ उसको ज़रूर शिफा हासिल होगी। तीसरा जो मर्ज़ है वो मैदे का मर्ज़ है। ये अमूमन लोगों को मैंने देखा, मैदे के अमराज के अंदर लोग मुब्तला हैं, चाहे मैदे के अंदर तेज़ाबियत हो जाती है या गैस वगैरह के मसाइल हो जाते हैं, या मैदे के अंदर बास लोगों को ज़ख़म हो जाता है और कुछ खाने पीने से उनको तकलीफ़ होती है। तो किसी भी किस्म का, इसके अलावा भी मैदे के कुल अमराज के लिए ये अमल है, ठीक है। किसी भी किस्म का मसला हो, कोई भी हो, तो उसके लिए आपने ये वजीफ़ा करना है। आपकी स्क्रीन के ऊपर भी आ जाएगा। अभी नंबर 1 आपने अल्लाह ताला का नामों में से एक नाम है या क़हारू, ठीक है, या क़हारू, ये पहले 313 मरतबा पढ़ना है। इससे पहले वही अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है, हर हाल में पढ़ना है, ठीक है। मैंने आपको बताया जैसे ही वजीफ़ा जब भी करें शुरू के अंदर दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ना है। अब 313 मरतबा या क़हारू पढ़ना है। उसके बाद आपने कुरान मजीद की ये आयत है, रब्बी अन्नी मस्सनी यज़ुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर आ गया। ये 111 मरतबा ये पढ़नी है। उसके बाद एंड पे फिर या क़हारू पढ़ना है 313 मरतबा, और वो पानी पे दम कर ले। 7 दिन लगातार ये अमल कर ले, इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैदे के तमाम अमराज अल्लाह के हुक्म से ख़त्म हो जाएंगे। और जो डॉक्टरों के पास जा के मुख्तलिफ किस्म की दवाइयाँ लेते हैं, उससे भी मैदे के अंदर असर पड़ता है और साथ साथ गुर्दों के अंदर भी असर पड़ता है। तो इसलिए ये कुरानी अमल है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसमें शिफा ही शिफा है। तो ये आपके सामने मैंने 3 बीमारियों के वज़ाइफ आपके सामने शेयर कर दी। इसको आप ज़रूर आजमाएँ, क्या ज़रूर करें। ये आप बेशक अपने पास सेव कर लें, रख लें इसको। जब भी घर के अंदर कोई बीमार हो सबसे पहले ये अमल करें,
उसके बाद आप दवाई लें। ज़रा मैंने जैसे आपको बताया दवाई लेना ये भी सुन्नत अमल है, लेकिन कुरान मजीद से शिफा हासिल करना ये भी सुन्नत अमल है। दोनों चीज़ों को आप साथ लेके चलें। हमारा मसला ये होता है कि हम दीन पे जाते हैं तो फिर दुनिया हम बिल्कुल साइड पे कर देते हैं। अगर दुनिया पे चलने लग पड़ते हैं दीन को बिल्कुल हम साइड पे लगते हैं। हमने दीन और दुनिया दोनों को साथ लेकर चलना है, तो इंशाअल्लाह लज़ीज़ हम ज़रूर जो है वो कामयाब हो जाएंगे। क्यों? अल्लाह ताला ने ज़्यादा दुनिया के अंदर भेजा हुआ है, असबाब इख्तियार करने का कहा हुआ है, और सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने ख़ुद सारी चीज़ें पेश की हुई हैं। तो हमें चाहिए कि हम ज़िंदगी के अंदर भी बढ़ें और इसी तरह साथ साथ दीन के अंदर भी हम बढ़ें, ताकि दोनों इल्म और उलूम हमें जो है वो हासिल हो जाए। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो भी आपको इंशाअल्लाह लज़ीज़ पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दें, दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें। और मैं बार बार शेयर का इसलिए कहता हूँ कि आपको पता हो ऐसा कोई बंदा है जिसके साथ ये मसाइल है, आप उसको ज़रूर शेयर किया करें ताकि उसको फ़ायदा हो। अगर उसको फ़ायदा होगा ये आपके लिए ज़िंदगी का सदका जारिया बन जाएगा। उसको फ़ायदा होगा, ज़रा वो किसी और को बतलाएगा, तो ये एक लड़ी चल जाएगी। और कल हम जब दुनिया से चले जाएंगे तो नामा अमाल में हमारी नेकियां शामिल होती रहेंगी इंशाअल्लाह लज़ीज़ ज़रूर। तो मिलेंगे इंशाअल्लाह लज़ीज़ फिर किसी अच्छी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग। डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाएं और नई वीडियो से बाखबर रहें।